हेलो फ्रेंड्स, आ चुके हैं सैमसंग का साइड बाय साइड फ्रिज। इस फ्रिज में दिक्कत है, कूलिंग नहीं हो रहा है, लाइट भी सब आ रहा है, फैन उन सब चल रहा है और ये 4 टाइम ब्लिंक मार रहा है। ये 4 टाइम क्यों ब्लिंक मारता है ये जानने के लिए चलिए पीछे देखते हैं। ये देखिए, ये रहा पीसीबी, इसमें 4 टाइम ब्लिंक मार रहा है। चलिए गिन के बताते हैं। 1 2 3 4। ये 4 टाइम ब्लिंक मार रहा है एलईडी। ये इसमें क्या है दिक्कत जानने के लिए लॉन्ग वीडियो देखें, जो ऊपर दिया हुआ है उसमें आपका पूरा जानकारी दिया हुआ है, क्या है दिक्कत नहीं है, 4 टाइम ब्लिंक क्यों मारता है। लॉन्ग वीडियो देखें, उसमें पूरा जानकारी दिया हुआ है।